सिर्फ एक गोली दिन में सर्दी खांसी जुकाम से पाए छुटकारा। तो आज हम बनाने वाले हैं अदरक कैंडी की रेसिपी। इसे बना के आप स्टोर करके रख सकते हो 6 महीने तक। पूरी सर्दी में इसका आप इंजॉय कर सकते हो। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो सबसे पहले आपको अदरक लेना है। यहाँ पे थोड़ा सा आपको नरम वाला अदरक चूज़ करना है। तो सबसे पहले उसे छीलने के बाद आपको कट कर लेना है। तो यहाँ पे कितनी क्वांटिटी लेनी है आगे मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और इसे आपको पीस लेना है, बहुत ज़्यादा बारीक आपको इसे पीसना है। तो चलिए, अदरक को मैंने पीस लिया है। अब आपको लेना है गुड़। गुड़ को भी ऐसे ही आपको ग्रेट कर लेना है। ऐसा करने से गुड़ जल्दी पिघल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने गुड़ को भी ग्रेट कर लिया है। अब आपको लेना है 1 कप यहाँ पे अदरक का पेस्ट और 4 कप यहाँ पे गुड़ आपको लेना है। कोई भी कटोरी आप सेट कर सकते हो आपके घर की। तो एक पैन यहाँ पे मैंने गरम कर लिया है। यहाँ पे आपको नॉनस्टिक पैन का ही यूज़ करना है। उसमें आपको सबसे पहले ऐड कर देना है अदरक का पेस्ट और इसे आपको थोड़ी देर के लिए भूनना है, 1 से 2 मिनट के लिए। फिर उसके बाद आपको ऐड कर देना है गुड़, और गुड़ जल्दी ही यहाँ पे पिघल जाता है। और इसे आपको धीमी आंच पे अच्छी तरीके से पकाना है। कब तक पकाना है और कितना पकाना है मैं आगे आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये वाला जो स्टेप है बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारी अदरक की कैंडी बनाने के लिए। तो जब ये अच्छी तरीके से बॉईल आ जाए, ऐसा कलर आने लगे, तब आपको एक बाउल लेना है पानी का और उसमें थोड़ा सा आपको ये वाला पेस्ट ऐड कर देना है। तो इसे आपको थोड़ा सा इकट्ठा कर लेना है। इकट्ठा करने पर अगर ये गोला बन जाता है तब आपका मिक्सचर रेडी है। अगर ये गोला नहीं बनता है तो आपको इसे और थोड़ी देर के लिए पकाना है। तो चलिए, थोड़ी देर के लिए मैं इसे और पकाऊंगी। तो एक बार फिर से यहाँ पे मैं चेक करूँगी। तो यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मैंने पकाया था। फिर से मैं एक बार ये वाला टेस्ट करूँगी। तो देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा सा इकट्ठा होने लगा है, गोला सा बनने लगा है। इसका मतलब है कि हमारा मिक्सचर यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे आपको और इसे नहीं पकाना है। जो भी आपको मसाले इसमें ऐड करने हैं आपको ऐड कर लेने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे 1/4 चम्मच में हल्दी पाउडर ऐड करूँगी। हल्दी पाउडर बहुत ज़्यादा अच्छा होता है विंटर में खाना। यहाँ पे काला नमक आपको ऐड करना है आधा चम्मच, और ब्लैक पेपर आपको यहाँ पे ऐड करना है आधा चम्मच। और इसे आपको तुरंत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और गैस की फ्लेम को यहाँ पे आपको बंद कर लेना है। तो मैंने मेरी चैनल पे बहुत सारी कैंडी की रेसिपी शेयर कर रखी है, उन्हें भी आप ज़रूर देखिए। तो यहाँ पे मैंने एक बटर पेपर पे थोड़ा सा तेल लगा लिया था। आप चाहे तो यहाँ पे किसी भी थाली के ऊपर भी कैंडी बना सकते हो तेल लगाने के बाद। तो ऐसी छोटी छोटी गोलियाँ आपको बना लेनी है और बहुत आसान तरीके से ये सेट भी हो जाती है 1 से 2 मिनट में। तो देख सकते हो ये सेट हो चुकी है और इसे आप स्टोर करके रख सकते हो लंबे समय के लिए। अगर ये मेरी वीडियो आपको थोड़ी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो करना बिल्कुल ना भूलिए।